वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग दोस्तों। तो आज का ब्लॉग बहुत खास होने वाला है। तो मेरा दोस्त ने हमको बुलाया है उसका न्यू कार डिलीवरी वीडियो शूट करने के लिए। तो चलो चलते हैं, उधर का सारा मूवमेंट को कैप्चर करते हैं और देखते हैं क्या रहता है। तो ब्रो एक्साइटेड हो? वो बहुत एक्साइटेड हो। तो मिलते हैं गाइस आप लोग से शोरूम में। उदों कुड़े महगना नी चार जी वैगना नी तेनू मैं शीशे च चक्कियां टाइम लगू मिटने नू सानू थले सिटने नू इक्की बारी जोर ला ले छत्तियां है नी को नारदा मैं 10 बारी बारदा